और बिग ब्रेकिंग आपको ग्वालियर से बता दें, चिड़ियाघर में मादा शावक की मौत हो गई है। सफेद शेरनी मीरा के मादा शावक की मौत का मामला सामने आया है। जानकारी ये भी बताई जा रही है कि हार्ट अटैक के कारण मौत हुई है। वन विभाग ने चिड़ियाघर में ही मादा शावक का अंतिम संस्कार किया। सफेद शेरनी ने 3 शावकों को जन्म दिया था। ग्वालियर के चिड़ियाघर में सफेद शेर की तादाद अब 8 हो चुकी है। तो ग्वालियर से इस वक्त की बड़ी खबर, सफेद शेरनी मीरा के मादा शावक की मौत हुई है। बताया जा रहा है कि हार्ट अटैक के कारण मादा शावक ने दम तोड़ दिया है। वन विभाग ने चिड़ियाघर में ही मादा शावक का अंतिम संस्कार किया।